वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। आज बात करने वाले हैं एक गंभीर टॉपिक पर। तो भाई आजकल मेरी कुछ दयनीय स्थिति चल रही है लाइफ में, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही है। बट अब क्या करूँ, तो उन लोगों से शेयर नहीं करूँगी। तो भाई है ही कौन लाइफ में। भगवान जी तो सुनते हैं, लेकिन बहुत ही डिले कर देते हैं सुनने में। ऐसा नहीं भगवान जी नहीं सुनते, सुनते हैं, लेकिन भगवान जी ने बोला है प्रॉब्लम्स में हंस के रहोगे तो प्रॉब्लम्स यूं निकल जाएगी, अगर रोते रहोगे तो भाई प्रॉब्लम बहुत बड़ी लगेगी। तो द मूल मंत्रा इज स्माइल। क्योंकि मेरा खून बढ़ेगा जब खुश रहने से, तभी तो मैं औरों की केयर कर पाऊंगी, सेवा कर पाऊंगी, है ना। मैं एक बात बताना चाहती हूँ आप लोगों को। दुनिया में सबसे ज्यादा जो मतलब दूसरों की खून पसीने की कमाई खा रहा है, वो है डॉक्टर्स, लॉयर एंड पुलिस वाले। हम्म, और भाई बॉलीवुड वाले भी क्यों ना पीछे रहें, और ये जो कोलैब वगैरह वगैरह पता नहीं क्या क्या करते हैं ये लोग, ये भी हैं। एक बात बताओ भाई, जितने लाख लाख के, दो दो लाख लाख के लोग कपड़े पहनते हैं, अगर नीडी पर्सन देखे कि कुछ लोगों के पास खाना भी नहीं होता, हम जैसे लोग एक एक बंदा पहल नहीं कर पाएगा। वो बोलते हैं ना कि एकता में बल होता है? इनके पास पैसों की कोई कमी है? सेलिब्रिटी लोगों के पास, इन्फ्लुएंसर के पास कोई कमी है? भाई ये लोग गरीबों की मदद क्यों नहीं करते? अपने पूरे साल में एटलीस्ट एक महीना ये ऐसा निकाल सकते हैं कि हमें कांटेक्ट करो, हम तुम्हारी मदद करेंगे। इफ आई हैव देन आई विल। और भाई इतने हॉस्पिटल्स भरे पड़े हैं मरीजों से, अगर ये अपने ब्रांडेड ब्रांडेड महंगे महंगे लाख लाख दो दो लाख के कपड़े, पता नहीं तो ये लोग झूठ बोलते हैं, जो मतलब ये पैपराजी वगैरह, 37 लाख का वो, 1-2 लाख की ड्रेस, फलाने लाख की ड्रेस। अगर ये सस्ते कपड़े पहन लेंगे जो हम लोग पहनते हैं, देखो आजकल सस्ते कपड़े बहुत अच्छे आ रहे हैं भाई। कपड़े या देखो भाई, तुम लोग बिना कपड़े के आए थे, बिना कपड़े के चले जाओगे इस दुनिया से, तो कपड़ों पे तो वेस्टेज, मतलब पूरा वेस्टेज है मनी। बेटर देन तुम किसी गरीब की हेल्प कर दो यार। दुआएं ले लो ना, दुआएं साथ जाएंगी। दवाएं साथ नहीं जाएंगी, दुआएं साथ जाएंगी। तो दवाएं खा खा गए हम, हो गए हैं बहुत ज्यादा हताश, निराश, परेशान। क्योंकि भाई एक बंदा बीमार होता है जब घर में, तो इंसान संभाल लेता है। 1 2 3 4 5, 5 लोग बीमार हैं, और उससे पहले 3 लोग ऑलरेडी बीमार हो चुके हैं। तो हाउ कैन आई हैंडल? नहीं हो सकता ना भाई। क्या करें भाई, सबसे ज्यादा देख, जिंदगी में ना पैसे की कमी हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिंदगी में दोस्त यार ना हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हैं। जिंदगी में सबसे बड़े जो, बस पूछो मत, जब घर में एक बंदा भी बीमार होता है ना, तो पूरा मानसिक संतुलन हिल जाता है भाई। हॉस्पिटलों के धक्के खाओ, फिर घर पे आके करो, फिर उनकी केयर करो, और इतनी मेहनतों के बावजूद भी ना पेशेंट ठीक नहीं हो पाता है। तो सोचिए, 5 5 पर्सन्स को हाउ कैन आई हैंडल? ऑलरेडी मैं भी बीमार हूँ, आई हैव लोड्स ऑफ हेल्थ प्रॉब्लम, बट क्या करें। तो भाई कोई सेलिब्रिटी प्लीज थोड़ी सी हेल्प हेल्प कर दो, ताकि मैं भी सरकारी हॉस्पिटल्स में घूम घूम के थक चुकी हूँ यार। मैं मेरे पास होता ना, कसम से यार, मैं गरीबों की इतनी मदद करती ना, मैं मेरे पास नहीं है फिर भी आई विल। मतलब एक जगह तो भगवान ने इतना भर भर के दे दिया है, एक जगह भगवान ने दिया ही नहीं है। मतलब जो इंसान दान करना चाहता है उसको नहीं दिया। जो इंसान फालतू के कामों पे, भाई इतने कपड़े लगते हैं, एक बात बताओ, इतने फालतू। सच बात बताऊं, ऐसा नहीं है कि मैं कपड़े मतलब खरीद नहीं सकती, तो नहीं है, लेकिन फिर भी भाई गिनती की 2 जोड़े रखती हूँ। आप मेरी वीडियोस देख लीजिए सभी, आपको सब वीडियोस में मैं 1-2 कपड़े में मिलूंगी। मैं कोई अपना फालतू खर्चा नहीं करती कपड़ों पे। क्यों करना है भाई? वेस्टेज ऑफ मनी है। उन पैसों को बचा के आप किसी गरीब को खाना खिला सकते हैं। क्या पता कितने दिन से भूखा इंसान है ना। तो भाई लाइफ में जो मिडिल क्लास रहता है ना, उसकी उसकी जिंदगी की एल तब लगनी शुरू होती है, जब उसकी दिनचर्या ही डॉक्टर, सुबह डॉक्टर, शाम डॉक्टर, रात डॉक्टर। और मेरे पापा बोलते थे
डॉक्टर्स, लॉयर्स और पुलिस वालों से सावधान। तभी पता चल रहा है भाई, सही बोलते थे। लेकिन मैं एक बात बोलना चाहती हूँ यार, अगर ये सरकारी हॉस्पिटल्स नहीं होते, हम जैसे आम लोग कहाँ इलाज करवाते यार? सोचने वाली बात है ना। चलो गवर्नमेंट ने थोड़ी बहुत सुविधाएं तो दी हुई है ना। हम्म। ओके गाइस, आई डोंट हैव टाइम, बहुत सारा काम पड़ा है। आई होप आप मेरी प्रॉब्लम समझ पाएंगे, क्योंकि आप लोगों के अलावा और तो कोई है ही नहीं जो मेरी प्रॉब्लम्स पे गौर फरमाए। तो प्लीज़ गौर फरमाइए।